बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको अपने वेब चैनल पे वेलकम करता हूँ। आज हम जो है एक एयर कूलर जो है लाहौरी कूलर है उसको 12 वोल्ट डीसी के साथ कनेक्ट करेंगे। ये इसकी एनाटमी है, मतलब अंदर से एक स्क्रीन पार्ट से मिलकर बना हुआ था है। ये ब्लॉक डायग्राम है। बेसिकली हम कौन कौन से स्टेप्स करेंगे इसको मतलब कंप्लीट करने के लिए प्रोजेक्ट को। तो इसमें सबसे पहले हम एसी और मोटर और पंप को डीसी से चेंज करेंगे और पावर सप्लाई लगाएंगे 12 वोल्ट की, और इसी तरह एक छोटी सी विंडो आइस के लिए बनाएंगे। ये एसी मोटर है जो पहले लगी हुई थी। ये डीसी फैन की मोटर है, ये 12 वोल्ट पे चलेगी एंड 80 वाट्स की है, तकरीबन 70 वाट्स। एंड ये एक डीसी पंप है जो 8 वाट्स के 12 वोल्ट्स पे चलता है। ये एक सीपीयू जहाँ से हम पावर सप्लाई निकालेंगे। एक ओल्ड पेंटियम 4 का सीपीयू है। ये पावर सप्लाई बेसिकली है जो हमने उधर से भी निकाली है। इसके हमने कनेक्टर्स बेसिकली इसके एंड से हमने उतार दिए हैं। ये नेम प्लेट है उसकी। जब हम कनेक्टर्स उतार देंगे तो इस तरह के कुछ तार से होंगे, हम ग्रुप अप कर देंगे और उसमें से हम जो है बेसिकली ग्रीन जो सिग्नल वायर है उसको ब्लैक से कनेक्ट कर देंगे। बाकी जो है हमारे पास येलो वायर्स वो बेसिकली 12 वोल्ट्स की हैं, और जो ब्लैक है न्यूट्रल वायर हैं तो हम उनको कनेक्ट कर देंगे जो हमें आउटपुट चाहिए उसके तार के साथ। इसके बाद ये एक रैक है जिसमें हम विंडो बनाएंगे आईसी इंसर्ट करने के लिए। अब इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि हमने एक विंडो बनाई है जो कि इस तरह मूवेबल है, अंदर की तरफ ये खुल जाती है, तो हम इसे ओपन करके इसके अंदर आईसी इंसर्ट कर सकते हैं। और ये हमने इसको बांध दिया है। ये एक उसके चले हुई तस्वीर ड्राई रन है, मतलब अभी वाटर नहीं डाला, वैसे अभी चल रहा है। आप देख सकते हैं ये पंखा चल रहा है, ये पावर सप्लाई पे चल रहा है। स्पीड है इसकी कम है क्योंकि थोड़ा करंट का इशू आ रहा है कि करंट हम बेसिकली इसमें रजिस्टर लगाना पड़ता है जिसकी वजह से करंट ये बूस्टअप हो जाता है एंड कैपेसिटर लगाना पड़ता है। ये ऊपर से उसका वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। पंप जब नीचे से पानी फेंकता है तो ऊपर वाटर डिस्ट्रीब्यूशन करती है। ये बेसिकली पंप है। इस फैन के ऊपर भी लिखा हुआ है कि ये तकरीबन 70 वाट्स का 12 वोल्ट्स पे चलता है। आप इसकी तार देख सकते हैं। ये तारें हमने बेसिकली अंदर पंखा और जो नीचे पंप है उसकी तारों को हमने जोड़ के आगे से हमने इसकी पावर सप्लाई के साथ जोड़ा है, और पावर सप्लाई के आगे तार को जो नहीं हमने पावर सप्लाई की वजह से भी एक जो तार अपनी होती है जो कंप्यूटर की लगती है वो लग जाएगी उसके साथ। पावर सप्लाई इसलिए रिलायबल है ना क्योंकि पावर सप्लाई सेंसिटिव अप्लायंस जैसे कि कंप्यूटर के अंदर इस्तेमाल हो रही है, तो उसको इतना मतलब ख़तरा नहीं होता कि आगे वो डीसी की चीज़ों को ख़राब करेगी। इसलिए मोर सूटेबल है। जैसे कि हम बाहर से अगर हम सप्लाईज लें उनसे बेहतर है ये। जी आप देख सकते हैं ये पंप है। इस पंप को हम ऑन करते हैं, बटन ऑन हो गया एंड देन ये पंप ऑन हो चुका है और यह पंप रन कर रहा है। पंप एंड मोटर रन कर रहे हैं। अब बेसिकली ये वीडियो जो हमने पानी डाल के मतलब पानी अंदर बॉटल में पानी है उसके साथ हमने चला दिया पंखा। अभी फाइनल रनिंग में है, आप देख सकते हैं चल रहा है और ये ठंडी हवा मार रहा है। हम अगर इसमें आइस डालते हैं तो ये मतलब उस विंडो की जो हमने अभी क्रिएट की है उससे तो ये ज़्यादा इसमें कूलिंग में बहुत हद तक सिग्निफिकेंटली इंक्रीजिंग हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं क्योंकि हम पंप 10 लीटर पर मिनट की उसकी फ्लो रेट है, तो इसलिए पानी स्पीड से नीचे आ रहा है। एक छोटे कूलर के 10 लीटर पर मिनट बहुत है। थैंक्स फॉर वाचिंग। ये था मेरी पहली वीडियो। शुक्रिया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।